पानी कितना और बढ़ जा रहा है। टमाटर भी बाजार में बढ़िया टमाटर पटना से जाइएगा हाजीपुर से ट्रेन मिलेगा, 3-4 घंटा का रास्ता। हम उतर जाएंगे हसीदा जंक्शन पड़ता है छोटा मोटा, वहाँ उतर जाएंगे, वहाँ से बाहर निकलेंगे, मुझे ना 5 बजे पहुँचा देगा। शाम तरफ से गाड़ी दानापुर को, पटना को दानापुर ट्रेन का नाम है दानापुर का। वहाँ से पकड़ेंगे बरौनी, वहाँ से पकड़ेंगे 50 रुपया लेगा, 50 बरौनी 3-4 साल पहले गए थे, 30 रुपये भाड़ा 7 रुपये। बरौनी मेरा 8 बजे ट्रेन लखनऊ स्टेशन।
मैं गाड़ी नहीं निकला, गाड़ी तो नहीं निकला। हाँ तो धन्यवाद। नहीं कहाँ पर आगे नहीं तो आई लेना चाहिए कम और सेवा में कुछ विशेष में अब ये बाली सेट होगा। आपका बीज मंग अच्छा आता है।